ਜਦੋਂ ਜਵੇਦਾ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਉਸ ਦੀ ਉਮਰ 25 ਵਰਸ ਦੀ ਸੀ। ਉਸ ਦੇ ਮਾਪੇ ਤਾਂ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ ਕਿ 17 ਵਰਸ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੀ ਉਸ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਮਗਰ ਕੋਈ ਠੀਕ ਠਾਕ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮਿਲਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਜੇਕਰ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਗੱਲ ਤੈਅ ਹੋਣ ਲੱਗਦੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਅਜਿਹੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਕਿ ਰਿਸ਼ਤਾ ਅਮਲੀ ਸੂਰਤ ਇਖਤਿਆਰ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਆਖਰ ਜਦੋਂ ਜਵੈਦਾ 25 ਵਰਸ ਦੀ ਹੋ ਗਈ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਬਾਪ ਨੇ ਇੱਕ ਰੰਡੇ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲਿਆ। ਉਸ ਦੀ ਉਮਰ 35 ਵਰਸ ਤੇ ਨੇੜ ਤੇੜ ਸੀ, ਜਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ। ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਸੀ, ਮਾਰਕੀਟ ਵਿੱਚ ਕੱਪੜੇ ਦੀ ਥੋਕ ਫਰੋਸ਼ੀ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਸੀ। ਹਰ ਮਹੀਨੇ 500-600 ਰੁਪਇਆ ਕਮਾ ਲੈਂਦਾ ਸੀ। ਜਵੈਦਾ ਬੜੀ ਆਗਿਆਕਾਰ ਕੁੜੀ ਸੀ। ਉਸਨੇ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰ ਲਿਆ, ਇਸ ਲਈ ਵਿਆਹ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਹੁਰੇ ਘਰ ਚਲੀ ਗਈ। ਉਸਦਾ ਖੌਂਦ, ਜਿਸਦਾ ਨਾਮ ਇਲਮਦੀਨ ਸੀ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਸ਼ਰੀਫ ਸੀ, ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸਾਬਤ ਹੋਇਆ, ਜਵੈਦਾ ਦੀ ਹਰ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਦਾ। ਕੱਪੜੇ ਦੀ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਦੂਜੇ ਲੋਕ ਉਸਦੇ ਲਈ ਤਰਸਦੇ ਸਨ। 40,000 ਅਤੇ 23 ਦਾ ਲੱਠਾ ਸਨੋ ਅਤੇ 2 ਘੋੜੇ ਦੀ ਬੋਸ਼ਕੀ ਦੇ ਥਾਨਾਂ ਦੇ ਥਾਨ ਜਵੈਦਾ ਦੇ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਪੇਕੇ ਹਰ ਹਫ਼ਤੇ ਜਾਂਦੀ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਹ ਗਈ ਤਾਂ ਉਸਨੇ ਡਿਊੜੀ ਵਿੱਚ ਕਦਮ ਰੱਖਦੇ ਹੀ ਬੈਣਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ। ਅੰਦਰ ਗਈ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਉਸਦਾ ਬਾਪ ਅਚਾਨਕ ਦਿਲ ਦੀ ਹਰਕਤ ਬੰਦ ਹੋਣ ਦੇ ਕਾਰਨ ਮਰ ਗਿਆ ਹੈ। ਹੁਣ ਜਵੈਦਾ ਦੀ ਮਾਂ ਇਕੱਲੀ ਰਹਿ ਗਈ ਸੀ। ਘਰ ਵਿੱਚ ਸਿਵਾਏ ਇੱਕ ਨੌਕਰ ਦੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਵੀ ਦੇਵੇ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੀ ਵਿਧਵਾ ਮਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬੁਲਾ ਲਵੇ। ਇਲਮਦੀਨ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈਣ ਦੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਜਿਹੀ, ਇਹ ਤੇਰਾ ਘਰ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਮੇਰੀ ਮਾਂ, ਜਾਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਆਓ। ਜੋ ਸਮਾਨ ਵਗੈਰਾ ਹੋਵੇਗਾ ਉਹਨੂੰ ਇੱਥੇ ਲਿਆਉਣ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ। ਜਵੈਦਾ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੋਈ, ਘਰ ਕਾਫੀ ਬਹੁਤ ਸੀ, 2-3 ਕਮਰੇ ਖਾਲੀ ਪਏ ਸਨ। ਉਹ ਤਾਂਗੇ ਵਿੱਚ ਗਈ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਆਈ। ਇਲਮਦੀਨ ਨੇ ਸਮਾਨ ਚੁਕਵਾਉਣ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ। ਜਵੈਦਾ ਦੀ ਮਾਂ ਲਈ ਕੁਝ ਸੋਚ ਵਿਚਾਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਕਮਰਾ ਰਾਖਵਾਂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਹ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਸੀ, ਆਪਣੇ ਜਵਾਈ ਦੇ ਸਲੂਕ ਦੀ ਚੰਗਿਆਈ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ। ਉਸ ਦੇ ਜੀ ਵਿੱਚ ਕਈ ਵਾਰ ਇਹ ਖਾਹਿਸ਼ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣਾ ਸਾਰਾ ਜੇਵਰ, ਜੋ ਕਈ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਮਲਕੀਅਤ ਦਾ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਕਾਜ ਵਿੱਚ ਲਗਾਏ ਅਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਮਾਏ, ਮਗਰ ਉਹ ਸੁਭਾਵਿਕ ਕੰਜੂਸ ਸੀ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਸਨੇ ਆਪਣੀ ਧੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਏ 10 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਹਨ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਪੈਸਾ ਵੀ ਖਰਚ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਮਰਹੂਮ ਬਾਪ ਦੇ ਛੱਡੇ ਹੋਏ 10,000 ਰੁਪਏ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਅਤੇ ਜੇਵਰ ਵੱਖ। ਜਵੈਦਾ ਅੰਗੀਠੀ ਦੇ ਕੋਲਿਆਂ 'ਤੇ ਹੁਲਕਾ ਸੇਕ ਰਹੀ ਸੀ। ਮਾਂ, ਤੂੰ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਕਿਵੇਂ ਦੀਆਂ ਉਮੀਦ ਦੀਆਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੀ। ਮੈਂ ਇਹ ਸਭ ਰੁਪਏ ਇਲਮਦੀਨ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਹੁੰਦੇ, ਮਗਰ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਰੁਪਇਆ ਉਸਨੂੰ ਤੋਹਫੇ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਦੇ ਦੇਵਾਂ। ਜਵੈਦਾ ਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਬਹੁਤ ਖਿਆਲ ਸੀ ਕਿ ਅਜੇ ਤੱਕ ਬੱਚਾ ਪੈਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਵਿਆਹ ਹੋਏ ਕਰੀਬ 2 ਬਰਸ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਸਨ, ਮਗਰ ਬੱਚੇ ਦੀ ਜਨਮ ਦੇ ਲੱਛਣ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਸਨ। ਉਹ ਉਸ ਨੂੰ ਕਈ ਹਕੀਮਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਲੈ ਗਈ, ਕਈ ਮਾਜੂਨ, ਕਈ ਸਫੂਪ,
कई कुर्स उनू खिलवाए, मगर इच्छित नतीजा बरामद ना होया। आखर उसने पीरां फकीरां वल रुजू किया, टूने टोटके इस्तेमाल किए गए, तवीत धागे भी, मगर मुराद बर नहीं आई। जुबैदा इस दौरान तंग आ गई एक दिन, इसलिए उसने उकता के अपनी मां नूं कह दिता, छड़ो इस किस्से नूं, बच्चा नहीं हुंदा तां ना सही। उसकी बुढ़ी मां ने मूँह बिसूर के कहा, पुत्र पुत्र यह विशाल किस्सा है, तेरी अकल नूं पता नहीं की हो गया है। तू इना भी नहीं समझदी कि बे औलाद होना कितना जरूरी है, कि औलाद का होना कितना जरूरी है। उसे नाल तां इंसान की जिंदगी का बाग हमेशा हरा भरा रहिंदा है। जुबैदा ने फुलका चंगेर विच रखिया, मैं की करां, बच्चा पैदा नहीं हुंदा तां इस विच मेरा की कसूर है। बुढ़ी ने कहा, कसूर किसे दा भी नहीं ती, बस सिर्फ एक अल्लाह की मेहरबानी चाहिदी है। जुबैदा अल्लाह मियाँ दे हजूर हजारां बार दुआवां मंग चुकी सी कि वह अपने हजलो करम नाल उसकी गोद हरी करे, मगर उसकी इन्हां दुआवां नाल कुछ भी नहीं होया सी। जद उसकी माँ ने हर रोज़ उस नाल बच्चे दे जन्म बारे गल्लां करना शुरू किया, तां उन्हूं अजिहा महसूस होण लगा कि वह बंजर जमीन है जिस विच कोई पौधा उग ही नहीं सकता। रातां नूं ओह अजीब अजीब जिहे सुपने वेखदी, बड़े ऊट पटांग किस्म दे, कदे ए वेखदी कि ओह खुशकरड़े शहरां विच खड़ी है, उसदी गोद विच एक गुलगोथना जिहा बच्चा है जिसनूं ओह हवा विच इन्ने जोर नाल उछालदी है कि ओह आसमान तक पहुँच के गायब हो जांदा है। कदे ए वेखदी है कि ओह अपने बिस्तर विच लेटी है जो नन्ने मुन्ने बच्चियां दे जिंदा अते धड़कदे गोश्त दा बनिया है। अजिहे सुपने वेख वेख के उसका दिल दिमाग असंतुलित हो गया। बैठे बैठे उसके कन्नां विच बच्चियां दे रोण की आवाज़ आउण लगी अते ओह अपनी माँ नूं कहिंदी है कि यह किस दा बच्चा रो रहा है। उसकी माँ ने अपने कन्नां ते जोर दे के ए आवाज़ सुनने की कोशिश की, जदों कुछ सुनाई ना दिता तां उसने कहा, कोई बच्चा रो नहीं रहा, नहीं माँ रो रहा है, सगों रो रो के हैरान होए जा रहा है। उसकी माँ ने कहा, जा तां मैं बोली हो गई हाँ, जा तेरे कन्न बजन लगे ने। जुबैदा खामोश हो गई, पर उसके कन्नां विच देर तक किसी नवें जन्मे बच्चे दे रोण ते बिलकण दीआं आवाज़ां आउंदियां रहियां। उन्हों कई बार यह भी महसूस होया कि उस दियां छातियां विच दुध उतर रहा है। इसका जिक्र उसने अपनी माँ नाल नहीं किया, पर जदों वह अंदर अपने कमरे विच थोड़ी देर आराम करन लई गई तो उसने कुर्ती उठा के वेख्या कि उसकी छातियां उभरियां होईयां सन। बच्चे दे रोण की आवाज़ उसके कन्नां विच अक्सर टपकदी रही, पर ओह हुण समझ गई सी कि यह सब बहम है। हकीकत सिर्फ यह है कि उसके दिल दिमाग ते लगातार हथौड़े बजदे रहे हन कि उसके बच्चा क्यों नहीं हुंदा, अते ओह खुद भी बड़ी शिद्दत नाल ओखला महसूस करती है जो किसी ब्याही औरत दी जिंदगी विच नहीं होना चाहिदा है। ओह हुण बहुत उदास रहन लगी, महल्ले विच बच्चे रौला मचाउंदे तां उसदे कन्न फटन लगदे। उसदा जी चाहुंदा कि बाहर निकल के उन्हां सभनां दा गला घुट देवे। उसदे पति इलमदीन नूं औलाद वौलाद दी कोई फिक्र नहीं सी, वह अपने व्यापार विच मगन सी, कपड़े दे भा रोज़ बरोज चढ़ रहे सन। आदमी हालांकि होशियार सी, इसलिए उसने कपड़े का काफ़ी जखीरा जमा कर रखा सी। हुण उसकी माहवार आमदन पहला नाल दुगनी हो गई सी, मगर इस आमदन के वाधे नाल जुबैदा नूं
कोई खुशी हासिल नहीं हुई सी। जदों उसका पति नोटां दी गड्डी उहनूं दिंदा तां उसनूं अपनी झोली विच पा के देर तक उसनूं लोहरी दिंदी रहिंदी। फिर उह उसनूं उठा के किसी ख्याली झूले विच बिठा दिंदी। एक दिन इलमदीन ने वेख्या कि उह नोट जो उसने अपनी पत्नी नूं लिया के दित्ते सन दुध दी पतीली विच पए हन। वह बहुत हैरान होया कि यह किवें इत्थे पहुँच गए। इसलिए उसने जुबैदा नूं पुछया, ये नोट दुध दी पतीली विच किसने पाए हन? जुबैदा ने जवाब दिता, बच्चे बड़े विचाले होए हन, ये हरकत उन्हां कीती होवेगी। इलमदीन बहुत हैरान होया, पर इत्थे बच्चे कित्थे हन? जुबैदा अपने खौंद नालों किते ज़्यादा हैरान होई कि साढ़े बच्चे नहीं, तुसी भी किवें दियां गल्लां करदे हो, हुणे स्कूलों वापस आउंदे होणगे, उन्हां नूं पुछांगी कि यह हरकत किस दी सी। इलमदीन समझ गया उहदी पत्नी दे दिमाग दा संतुलन कायम नहीं, पर उसने अपनी सस नाल इसका जिक्र नहीं किया कि वह बहुत कमजोर औरत सी। वह दिल ही दिल विच जुबैदा की दिमागी हालत ते अफसोस करता रहा, मगर उसका इलाज उसके बस विच नहीं सी। उसने अपने कई दोस्तों तो मशवरा लिया, उन्हां विचों कुछ ने उसनू कहा कि पागलखाने विच दाखल करा दो, मगर इस ख्याल ही नाल उसनू वहशत हुंदी सी। उसने दुकान ते जाना छड दिता, सारा वक्त घर रहिंदा, जुबैदा की देखभाल करता, मते ओह किसी रोज कोई खतरनाक हरकत कर बैठे। उस दे हर वक्त घर रहन नाल जुबैदा की हालत किसी कदर दुरुस्त हो गई, पर उहनू इस गल की बहुत फिक्र सी कि दुकान का काम काज कौन चला रहा है। किते ओह आदमी जिसनू ये काम सपुरद किया गया है गवन तो नहीं कर रहा। उसने इसलिए कई बार अपने खौंद नू कहा, दुकान ते तुसी क्यों नहीं जाते? इलमदीन ने उसनू बड़े प्यार नाल कहा, मेरी जान, मैं काम करके थक गया हाँ, हुण थोड़ी देर आराम करना चाहता हाँ, मगर दुकान किस दे सपुरद है? मेरा नौकर है, वो सब काम करता है। कि ईमानदार है? हाँ हाँ, बहुत ईमानदार है, दमड़ी दमड़ी का हिसाब दिंदा है। तू क्यों फिक्र करती है? जुबैदा ने बहुत गंभीर हो के कहा, मैनू क्यों फिक्र नहीं होवेगा, बाल बच्चेदार हाँ, मैनू अपना तो कुछ ख्याल नहीं, पर उन्हां दा तां है। ये थोड़ा नौकर जेकर थोड़ा रुपया मार गया तो यह समझो कि बच्चियां इलमदीन दियां अखां विच अथरू आ गए। जुबैदा उन्हां दा अल्लाह मालिक है, उंज मेरा नौकर बहुत वफादार है अते ईमानदार है, तैनू कोई दुरुदद नहीं करना चाहिदा। मैनू तां किसी किस्म दा दुरुदद नहीं है, पर बाज औकात मां नू अपनी औलाद बारे सोचना ही पैंदा है। इलमदीन बहुत परेशान सी कि की करे। जुबैदा सारा दिन अपने ख्याली बच्चों के कपड़े सींदी रहिंदी, उन्हां दियां जराबां धोंदी, उन्हां दे लई उन्नी स्वैटर बुनदी। कई बार उसने अपने खौंद नू कह के वेख बख बख साइज दे छोटे छोटे सैंडल मंगवा ले, जिन्हां नू ओह हर सवेरे पालिश करदी। इलमदीन ए सब कुछ वेखदा अते उसदा दिल रोण लगदा, अते ओह सोचदा कि शायद उसदे गुनाहां दी सजा उसनू मिल रही है। ये गुनाह की सन? इसदा इलम इलमदीन नू नहीं सी। एक दिन उसदा एक दोस्त उसनू मिलिया जो बहुत परेशान सी। इलमदीन ने उस तो परेशानी दी वजह पूछी तो उसने दसिया कि उसका एक कुड़ी नाल इश्क हो गया सी, हुण ओह गर्भवती हो गई। गिराउण दे तमाम तरीके इस्तेमाल किए मगर कामयाबी नहीं मिली। इलमदीन ने उसनू कहा, वेखो गिराउणा गिराउणा दी कोशिश ना करो, बच्चा पैदा होण दिओ। उसदे दोस्त ने जिसनू होण वाले बच्चे विच कोई दिलचस्पी नहीं सी कि हम मैं बच्चे का की करांगा, तू मैनू दे देना। बच्चा पैदा होने विच कुछ देर सी, इस दौरान ओह इलमदीन ने अपनी पत्नी जुबैदा नू भरोसा दवाया कि ओह गर्भवती है, एक महीने दे बाद उसदे बच्चा पैदा हो जाएगा। जुबैदा बार बार कहंदी, मैनू हुण ज़्यादा औलाद नहीं चाहीदी, पहला ही की घट है। इलमदीन दी
खामोश रहिंदा। उस दे दोस्त दी रखेल दे मुंडे पैदा होया जो इलमदीन ने जुबैदा दे कोल जो के सो रही सी लिटा दिता। उसनू जगा के कहा, जुबैदा तू कदों तक बेहोश पई रहेगी, ये वेखो तेरे पहलू विच की है। जुबैदा ने करवट बदली अते उसने वेख्या कि उसदे नाल एक नन्ना मुन्ना बच्चा हाथ पैर मार रहा है। इलमदीन ने उसनू कहा, मुंडा है, हुण खुदा दे फजल वह करम नाल साढ़े पांच बच्चे हो गए हैं। जुबैदा बहुत खुश हुई, यह मुंडा कदों पैदा होया? सवेरे 7 बजे, अते मैनू इसका इलम ही नहीं। मेरा ख्याल है दर्द के कारण मैं बेहोश हो गई होवगी। इलमदीन ने कहा, हाँ कुछ अजही ही गल सी, पर अल्लाह दे फजल वह करम नाल सब ठीक हो गया। दूजे रोज जदों इलमदीन अपनी पत्नी नू देखन गया तां उसने वेख्या कि वह लहू लुहान है। उसदे हाथ विच उसका कट थ्रोट उस तरह है, वह अपनी छाती कट रही है। इलमउद्दीन ने उसके हथों उस तरह खो लिया, ये की कर रही है तू? जुबैदा ने अपने पहलू विच लेटे हुए बच्चे वल वेख्या तां कहा, सारी रात बिलकदा रहा पर मेरी छातियां विच दुध नहीं उतरिया, लहणत है अजही। इस तों अगे वह होर कुछ नहीं कह सकी। खून नाल लिथड़ी हुई एक उंगल उसने बच्चे दे मूँह दे नाल लगा दिती अते हमेशा दी नींद सो गई।